हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट और वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी डियर मेंबर्स। जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस का जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस हो चुका है। जिन दोस्तों ने ये रिटन टेस्ट जो है वो क्वालिफाई कर लिया है उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत मुबारकबाद। अब नेक्स्ट फेज है उनकी टाइपिंग टेस्ट की। टाइपिंग टेस्ट के बाद फिर इंटरव्यू होगा। अभी नेक्स्ट फेज जो है उसमें आपका इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट और उर्दू का टाइपिंग टेस्ट होगा। ये उर्दू का टाइपिंग टेस्ट जो है वो अभी इंट्रोड्यूस कराया गया है। पहले जूनियर क्लर्क की पोस्ट के लिए सिर्फ इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट होता था। इस बार उन्होंने उर्दू का जो टाइपिंग टेस्ट है शायद वो भी इंट्रोड्यूस करवा दिया है कि आपका उर्दू का टेस्ट भी होगा। उनका इंग्लिश और उर्दू का जो टेस्ट है वो लिया जाएगा, टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पे सबसे पहले हम रिजल्ट देख लेते हैं, रिटर्न रिजल्ट। यहाँ पे देखें, ये पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पे रिजल्ट अनाउंस हो चुका है। ये रिजल्ट डाउनलोड करके अपना यहाँ पे रोल नंबर, अपना नेम जो है वो चेक कर लें। अव्वल तो आपको मैसेज भी आ गया होगा। अगर आपने क्वालिफाई कर लिया तो हो सकता है आपको मोबाइल पे मैसेज भी आ गया हो। ये 134 जो पोस्ट हैं, 134 पोस्ट है जूनियर क्लर्क की। इस पे 1198 लोग जो हैं वो शॉर्ट लिस्ट हुए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। टाइपिंग टेस्ट अब आपका इंग्लिश का होगा और उर्दू का होगा। अभी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे have been provisionally cleared for the Urdu typing test as a result of written test held on 21 नवंबर 2021। आपका अभी सबसे पहले उर्दू का टेस्ट होगा, टाइपिंग टेस्ट। उसके बाद अगर उर्दू के टाइपिंग टेस्ट में आप पास हो गए तो आपका इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट होगा। इंग्लिश के टाइपिंग टेस्ट के बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो अब नेक्स्ट फेज है कि आपने उसकी तैयारी, टाइपिंग टेस्ट की जो तैयारी है वो करनी कहाँ से है। टाइपिंग टेस्ट जो इंग्लिश का है वो तो सिंपली आप टाइपिंग ट्यूटर या टाइपिंग मास्टर जो है उस पे करेंगे, क्योंकि वहां पे आपसे जो टेस्ट है वो लिया भी टाइपिंग टेस्ट उस टाइपिंग ट्यूटर या टाइपिंग मास्टर पे ही जाएगा। हाँ, आपके पास ये ऑप्शन होगी कि आप लोग अपना कीबोर्ड जो है वो साथ लेके जा सकते हैं। जिस कीबोर्ड पे आप घर में प्रैक्टिस करते हैं वो कीबोर्ड अपना टेस्ट के साथ लेके जा सकते हैं। वहां पे वो कीबोर्ड लगा के आप उससे टेस्ट जो है वो दे सकते हैं। दूसरी आगे उर्दू टाइपिंग की, जो सबसे पहले उर्दू का टाइपिंग टेस्ट होगा। उसके लिए बेस्ट हाल ये है कि आपने अपने कंप्यूटर में इन पेज सॉफ्टवेयर जो है वो इंस्टॉल कर लेना है। इन पेज इंस्टॉल करने के बाद आपने करना क्या है, कोई न्यूज़पेपर पकड़ लेना है। न्यूज़पेपर जो उर्दू न्यूज़पेपर है, फॉर एग्जांपल एक्सप्रेस न्यूज़पेपर है, ई पेपर ले लेना आपने। इसको डेली जो पेपर आता है वो प्रिंटेड फॉर्म में घरों में आता है। कोई पुराना न्यूज़पेपर ले लें, ये नहीं कोई आपने लेटेस्ट ही लेना है। मकसद ये है कि उसमें उर्दू के पैराग्राफ्स होंगे, वो आपने इनमें से आके कोई ओपन कर लेना है। कोई भी उर्दू का आपने न्यूज़पेपर लेना है, एक्सप्रेस ले लें, जंग ले लें, जो भी ले लें। उसमें जो पैराग्राफ्स होंगे, न्यूज़ दी गई होंगी जिसमें जितनी ज़्यादा लेंथी होगी वो आपने टाइप करनी है। वो आपने टाइप करनी है अपने इन पेज के सॉफ्टवेयर में। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा आपको। यहाँ पे दिए गए हैं कॉलम। ये आपने कोशिश करना है, ये कॉलम आपने ओपन कर लेने हैं।
ये आपने कॉलम जो है ये उर्दू में टाइप करने हैं स्पीड के साथ। कोशिश करनी है आपने पहले 5-5 मिनट जो है आपने 5 मिनट में देखना है कि कितना टाइप करते हैं, फिर 5 मिनट में अगला टाइप करें, अगला रिमेनिंग हिस्सा टाइप करें, देखें कि आपकी स्पीड क्या निकलती है, फिर अगले 5 मिनट में अगला आप टाइप करें। इस तरह से पैराग्राफ्स वगैरह बना के आपने टाइप करने हैं। ये जो कॉलम्स हैं आपने ये एक कॉलम हो गया। डेली के न्यूज़पेपर में कितने कॉलम होते हैं, आपने ये नहीं कि कोई नया न्यूज़पेपर लेना है, आप पैसे ना भरें, आपको कहीं होटल से कहीं से कोई पुराना न्यूज़पेपर मिलता है, सब में कॉलम्स होते हैं। आपने ये कॉलम जो है ये टाइप करने हैं इन पेज में। सबसे पहले कंप्यूटर पे इन पेज जो है वो फ्री का सॉफ्टवेयर है, वो आप इंस्टॉल कर लेना है आपने। उसमें फिर ये न्यूज़पेपर सामने रख लेना है आपने, सामने रख के इसकी टाइपिंग जो है वो शुरू कर देनी है आपने। इंशाल्लाह आप एक हफ्ता उर्दू की टाइपिंग करेंगे तो आपकी टाइपिंग का आपको पता चल जाएगा कि आपकी इम्प्रूवमेंट हो रही है। इसी तरह आप इंग्लिश की टाइपिंग करेंगे तो इंग्लिश की भी आप लोगों को पता चल जाएगा। डेली 2 घंटे इसकी प्रैक्टिस करें। इंशाल्लाह मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, अगर आप 2 घंटे प्रैक्टिस करेंगे डेली, अभी से शुरू कर दीजिए, तो आपका टेस्ट जो है वो पास हो जाएगा इंशाल्लाह। टाइपिंग का उर्दू का भी पास हो जाएगा और इंग्लिश का भी पास हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी इशू हो, कोई मसला हो, वह मुझे बताएं। मैं अगर आप लोगों को इन पेज वगैरह इंस्टॉल का नहीं पता, तो टाइपिंग ट्यूटर का नहीं पता, जो मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं इंशाल्लाह वो भी आप लोगों को बता दूंगा कि किस तरह से इन पेज की सेटिंग वगैरह करनी है। उसके अलावा अगर आप लोगों ने किसी और सीट के लिए अप्लाई किया हो, असिस्टेंट के लिए, असिस्टेंट पुलिस के लिए, या सब इंस्पेक्टर एएसआई वगैरह लेक्चरर के लिए, तो उसके लिए यहाँ पे डाटा जो है वो वेबसाइट पे अपलोड कर दिया गया है। आप लोग वो यहाँ से डाटा जो है वो लेके उसकी तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे लेक्चरर के लिए भी है, असिस्टेंट के लिए, हर तरह का डाटा जो है वो यहाँ पे वेबसाइट पे अपलोडेड है। आपको कोई भी डाटा चाहिए हो, यहाँ पे आपने सिर्फ सर्च करना है यहाँ पे आके, तो इंशाल्लाह आपको मुतलका डाटा जो है वो यहाँ से मिल जाएगा। असिस्टेंट एसएनजीएडी का पेपर जो है वो भी अपलोड कर दिया गया है। पेपर वाकई टफ था, इसमें इंग्लिश और जो उर्दू था पोर्शन था वो टफ था। उसका भी रिजल्ट जो है वो आई होप विद इन 10-15 दिन में आ जाएगा इंशाल्लाह। जिन लोगों ने का अच्छा हुआ है वो इंशाल्लाह क्वालिफाई करेंगे। जो रह गए हैं वो मेहनत करें। जिन्होंने अप्लाई किया पंजाब पुलिस असिस्टेंट के लिए, उसमें क्वालिफाई करें, वो भी अच्छी सीट है। इंशाल्लाह आप लोग अगर तैयारी करेंगे तो ऑब्वियसली क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक गवर्नमेंट जॉब्स ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि नेक्स्ट आने वाली जो वीडियो या जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको मिल जाए सबसे पहले। साथ में बेल आइकन होगा, सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन होगा, उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले। आपका कोई क्वेश्चन हो नीचे कमेंट कर दीजिए, वेबसाइट पे कमेंट कर दीजिए या वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए। इंशाल्लाह आप लोगों को उसकी गाइडलाइन जो है वो मिल जाएगी, आपको मुकम्मल रहनुमाई जो है दी जाएगी। थैंक यू। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.